हेलो ऑल मामास एंड पापास, वेलकम टू माय चैनल मॉम्स किड्स केयर। विंटर में बच्चों को सर्दी खांसी से कैसे दूर रखा जाए, कैसे उनको बचाया जा सकता है, उसी के बारे में इस वीडियो में मैं बात करने वाली हूँ। आप अक्सर ऐसा वीडियो देखते होंगे कि आप ये कर लीजिए, चुटकी में सर्दी भाग जाएगा, बच्चे को कभी सर्दी नहीं होगा, कभी उसको खांसी नहीं होगा। तो मैं ये बता दूं, आप अगर आपके डॉक्टर से भी पूछेंगे तो ये पॉसिबल ही नहीं है। आप कुछ भी च्यवनप्राश खिला दीजिए, कुछ भी जो प्रोबायोटिक ड्रिंक्स आता है कुछ भी पिला दीजिए बच्चों को। जो छोटे बच्चे होते हैं, न्यूबॉर्न या 5 इयर्स से जो छोटे बच्चे होते हैं, खास करके 3 साल तक बच्चे का ये सब लगा ही रहेगा। लेकिन आप कुछ प्रिकॉशन कर सकते हैं, आप कुछ होम रेमेडीज़ जो है घरेलू नुस्खे फॉलो कर सकते हैं, कुछ आप एक्स्ट्रा केयर कर सकते हैं बच्चों के लिए, जिसके वजह से जो आपका बच्चा बार बार बीमार पड़ रहा है, सर्दी खांसी उसको इजीली इन्फेक्ट करता है, इससे आप उसका फ्रीक्वेंसी जो है आप उसको कम कर सकते हैं और बिना मेडिसिन दिए आप बच्चों का सर्दी खांसी ठीक कर सकते हैं। तो कोल्ड एंड कफ होता है, जो छोटे बच्चे होते हैं वो उनका इम्यून सिस्टम बहुत ही इमेच्योर होता है, इसीलिए उन लोगों को इजीली जो वायरस है ये सब इन्फेक्ट कर लेता है। अगर आपका बच्चा फ्लू का वैक्सीन लिया है तब तो काफ़ी हद तक 40% तक बचा रहेगा फ्लू से, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि उसको सर्दी खांसी टच ही नहीं कर पाएगा, करेगा लेकिन काफ़ी हद तक बचा रहेगा। नेक्स्ट बात करते हैं, अगर आपका बच्चा फ्लू का वैक्सीन नहीं लिया है, और ये बात भी मैं बता दूं, 6 मंथ्स तक आप बच्चे को फ्लू का वैक्सीन नहीं दे सकते, 6 मंथ्स के बाद आप बच्चे को फ्लू का वैक्सीन दे सकते हैं। तो अगर आपका बच्चा फ्लू का वैक्सीन नहीं लिया है तो आप क्या कर सकते हैं, जो रनिंग नोज है, सर्दी होता है, वो जनरली 10 से 14 दिन ही रहता है। तो इस बीच आप बच्चे को कोई भी मेडिसिन मत दें। ऐसा नहीं कि बच्चे के नाक बहना स्टार्ट हुआ कि नहीं आप 2 दिन के बाद मेडिसिन देना स्टार्ट कर दिए। जो आता है सेट्रिजिन हुआ, कफ सिरप, ये सब तो बिल्कुल भी मत दीजिए। अगर बच्चे का हल्का फुल्का खांसी है, खाली सोते टाइम है, दिन भर नहीं खांस रहा है, तब भी आप कफ सिरप बिल्कुल भी मत दीजिए। आराम से घरेलू नुस्खे से आप इस छोटा छोटा सर्दी खांसी को आराम से भगा सकते हैं। हाँ, आप क्या कर सकते हैं, बच्चे का इम्यूनिटी को जैसे भी करके ज़्यादा से ज़्यादा स्ट्रॉन्ग कराइए। बच्चे को च्यवनप्राश खिलाइए, लेकिन 1 साल से बड़े बच्चों को च्यवनप्राश खिलाइए, और उसका क्वांटिटी कितना लेना है, हाफ स्पून से ज़्यादा नहीं तो बच्चे को लूज मोशन हो जाएगा। और छोटे बच्चे हैं, 6 मंथ्स के बेबीज़, उनको ब्रेस्ट मिल्क ही दीजिए, उससे भी काफ़ी हद तक वो लोग सर्दी खांसी से दूर रह सकते हैं। और 0 to 6 मंथ्स के बेबीज़ को भी आप मेडिसिन एटलीस्ट 10 डेज़ के लिए मेडिसिन बिल्कुल भी मत दीजिए। तो आप कर क्या सकते हैं, स्टीम दीजिए। छोटे बच्चे को गोदी में लेके बैठ के आप स्टीमर के सामने बैठ सकते हैं, 5 मिनट भी बैठिए, हर दिन बैठिए, 2 टाइम, 2 बार बैठिए, शाम को 1 बार, सुबह 1 बार, देखिएगा उनका सर्दी काफ़ी हद तक अपने आप ठीक हो जाएगा। उसके साथ आपको क्या करना है, रात को सरसों का ऑयल ले लीजिए, उसमें 2-3 गार्लिक डाल दीजिए, कुछ अजवाइन डाल दीजिए और कुछ कैरम सीड, जो ऑनियन सीड होता है, उसको डाल दीजिए। जब ऑयल गरम हो जाए, थोड़ा वो डार्क हो जाए, लहसुन और जो आपने डाला है अजवाइन और कैरम सीड, उसके बाद ऑयल को छान के थोड़ा ठंडा होने के बाद, लेकिन पूरा ठंडा नहीं, ल्यूकवार्म ऑयल को 5 साल से छोटे बच्चों को डेली, विंटर के सीजन में डेली रात को उनके बैक में और उनके पाम में, रीढ़ के हड्डी में और उनके पैर के नीचे, फीट में आपको डेली मसाज करना है रात के टाइम, सोते टाइम। और अगर बच्चे को चेस्ट कंजेशन है, बहुत ज़्यादा कफ भरा हुआ है, तो आप चेस्ट में भी, अगर चेस्ट में है तो नहीं लगाना है, तो चेस्ट में आपको रेगुलर बच्चे का मालिश करना है, वही सरसों का ऑयल। देखिएगा, इससे भी बच्चे का जो स्टीम और इसका कंबाइन इफेक्ट से बच्चे का जो कफ है वो पोटी में निकल आएगा और आपको मेडिसिन देना नहीं पड़ेगा। बिलीव मी फ्रेंड, मैं ये लास्ट ईयर भी यही अप्लाई की थी। हाँ, इसके साथ मैं रूहानी को काढ़ा भी देती थी। 1 साल से बड़े बच्चों को ही आप काढ़ा दे सकते हैं। काढ़ा बनाने के लिए जो काढ़ा बनाते हैं, ऑलरेडी वीडियो इतना लंबा हो रहा है, मैं नेक्स्ट वीडियो में इसको डाल दूँगी काढ़ा कैसे बनाते हैं। तो उसके साथ काढ़ा दीजिए दिन में 1 बार। देखिएगा बच्चे का जो चेस्ट कंजेशन है, बच्चा अगर सो नहीं पा रहा है, सांस नहीं ले पा रहा है, तो ये भी बिना मेडिसिन का ठीक हो जाएगा। मैंने लास्ट ईयर भी यही किया था। ये
इस साल भी मैं यही कर रही हूँ। लेकिन मैं ये नहीं बोल रही हूँ कि बच्चे को सर्दी खांसी टच भी नहीं करेगा, सर्दी खांसी होगा नहीं, होगा, क्योंकि पर ईयर अगर 6 से 10 बार अगर बच्चे का सर्दी खांसी हो रहा है तो ये बिल्कुल भी नॉर्मल है। बच्चा उसका इम्यूनिटी स्ट्रांग हो रहा है, उसके बॉडी में जो एंटीबॉडी है वो डेवलप हो रहा है ताकि वो फाइट कर सके आगे आने वाले बीमारी से। तो इसीलिए अगर आप, और एक बात, अगर आप बहुत ही ज़्यादा हाइजीन मेंटेन कर रहे हैं, जैसे बच्चे का हाथ वॉश कर रहे हैं, वो तो सही बात है, बच्चे का हाथ बाहर आने के बाद फ्रिक्वेंटली वॉश करना है हैंड वॉश से, ये सही बात है। लेकिन अगर बार बार सैनिटाइजर यूज़ कर रहे हैं, कोई फ्रूट्स अगर पकड़ रहा है बच्चा, उसको भी एकदम अच्छे से क्लीन कर रहे हैं, बहुत ही एक्स्ट्रा हाइजीन मेंटेन कर रहे हैं, ये टाइप का आप बच्चे का जो इम्यूनिटी है उसका आप बिल्डअप करने नहीं दे रहे हैं। आप अगर आपके डॉक्टर से पूछेंगे तो वो भी यही बात बोलेंगे। हमारे डॉक्टर ने हमको यही बोला था कि ठीक है, बच्चे को थोड़ा बाहर जाने दीजिए, उसको खेलने दीजिए। आप क्या कर सकते हैं, आने के बाद उसका हैंड वॉश कर सकते हैं, उसको अच्छे से साफ़ कर सकते हैं। ऐसा नहीं कि बच्चा गंदा हो जाएगा, वायरस हो जाएगा, इन्फेक्शन हो जाएगा बोल के उसको बाहर भेजना ही बंद कर दें, स्कूल भेजना ही बंद कर दें, ऐसा नहीं करना है। क्या करना है, स्टीम भी देना है, और बाथ बहुत ही ज़रूरी है, बच्चे का जो बॉडी टेम्परेचर है वो मेंटेन हो सके। अगर आपके घर में नवजात शिशु है, 3 महीने का बच्चा है, तब तो आप स्पॉन्ज बाथ दे सकते हैं। अगर दिल्ली जैसे विंटर है तो, बहुत ही ज़्यादा विंटर है तो आप स्पॉन्ज बाथ दे सकते हैं। लेकिन मैं तो आपको बोलूँगी अच्छे से पेट, इतना एक टब में पानी लेके वार्म वाटर में, लेकिन ध्यान रखें कि रूम भी गर्म हो, या आप बेटर है बालकोनी में जाके जहाँ पे धूप आ रहा है वहाँ पे बच्चे को बिठा के, जैसे उसका नाभि पोर्शन टब में उसको बिठा दीजिए, नाभि तक उसका पेट डूबा रहे, ऐसा ही 5 मिनट तक नहलाइए। देखिएगा बच्चे का सर्दी खांसी ऐसे ही गायब हो जाएगा। 10 दिन वेट करिए, उससे पहले कुछ नहीं होने वाला। 10 दिन के बाद या तो 14 दिन के बाद बच्चे का सर्दी खांसी अपने आप दूर हो जाएगा। लेकिन अगर खांसी के टाइम बच्चा ब्रीथलेसनेस हो रहा है, उसको सांस नहीं लेने हो रहा है, बहुत ही ज़्यादा खांस रहा है, उल्टी हो रहा है, तब तो आप मेडिसिन देना ही है आपको, लेकिन जो डॉक्टर प्रेस्क्राइब किए हैं आपको वही मेडिसिन। उसके साथ आप बच्चे को 6 महीने से ऊपर बच्चे को सूप पिलाना है, चिकन सूप पिला सकते हैं। 1 साल से बड़े बच्चों को स्टीम देना है, अच्छे से बाथ देना है। रात को सोते टाइम अगर उसका नोज़ ब्लॉक हो गया है तो नासाल ड्रॉप, जो सलाइन नासाल ड्रॉप आता है, वो बच्चे के लिए आप यूज़ कर सकते हैं। ये सब आप फॉलो करिए, देखिएगा आपका बच्चा भी आराम से सर्दी खांसी से बचे रहेगा बिना मेडिसिन के। हाँ, थोड़ा नाक बहेगा, कुछ नहीं, नाक बहने के लिए टिश्यू पेपर पास में रखिए, उतना ही खाली परेशानी होगा, बाकी सब अपने आप ठीक हो जाएगा। और मेडिसिन से दूर रहिए एटलीस्ट 10 डेज़ के लिए। सो फ्रेंड, आई होप ये जो टिप्स है इस विंटर आपको बहुत काम आएगा। अगर वीडियो अच्छा लगा और ये टिप्स आपको काम आ रहा है तो प्लीज़ मुझे कमेंट्स करिएगा, ताकि बाकी लोगों को भी पता चले कि हाँ, ये टिप्स काम आ रहा है। क्योंकि मेरी बेटी के केस में तो टचवुड काम आया, ये अभी भी काम आ रहा है। उसको सर्दी होता है, खांसी होता है, उसको च्यवनप्राश भी देती हूँ। मैंने ये देखा है कि पिछले साल जो जितना बार वो इन्फेक्ट हुई थी सर्दी खांसी से, इस बार उसको कम हुआ है। लेकिन सर्दी खांसी उसको होता है, लेकिन बिना मेडिसिन के वो ठीक हो जाती है। सो फ्रेंड्स, अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसको लाइक एंड शेयर करिएगा। एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग माई वीडियो।